संयुक्त मराठी हिंदी के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम देखेंगे हिंदी लोकवाणी कक्षा 10वीं कविता नंबर 1 मातृभूमि का भावा सरलार्थ हम देखेंगे। मातृभूमि कविता के कवि मैथिली शरण गुप्त है। जन्म 1886 में हुआ, झांसी उत्तर प्रदेश में। मृत्यु 1964 में हुआ। परिचय: मैथिली शरण गुप्त जी खड़ी बोली साहित्य में मील के पत्थर माने जाते हैं। आपकी रचनाओं में राष्ट्रीयता, भारत के गौरवशाली इतिहास और संस्कृति के दर्शन होते हैं। आपने अपनी कृतियों में इतिहास की उपेक्षित नारी पात्रों का गौरव बढ़ाया है। उनकी प्रमुख साकेत, महाकाव्य, यशोधरा, जयद्रथ वध, पंचवटी, भारती, खंडकाव्य, रंग में भंग, राजा प्रजा, नाटक आदि उनके प्रसिद्ध है। प्रस्तुत कविता में मैथिली शरण गुप्त जी ने हम सबकी मातृभूमि भारत माता का गौरवगान आदर किया है। यहाँ अपने मातृभूमि की हरितिमा, नदी, सागर, फल फूले, चांदनी, प्रकाश आदि का सुंदर वर्णन इस कविता में किया हुआ है। साथ ही जन्मभूमि की विशेषताएं को भी दर्शाया है। कविता गाता हूँ। नीलांबर परिधान भरित पट पर सुंदर है, सूर्य चंद्र युग मुकुट मेखला रत्नाकर है। नदिया प्रेम प्रवाह फूल तारे मंडल है, बंदीजन खग वृंद शेषफन सिंहासन है। करते अभिषेक प्रयोद है बलिहारी इस देश की, ये मातृभूमि तू सत्य ही सगुण मूर्ति सर्वेश की। निर्मल तेरा नीर अमृत के सम उत्तम है, शीतल मंद सुगंध पवन हर लेता श्रम है। षड ऋतुओं का विविध दृश्य युत अद्भुत क्रम है, हरियाली का फर्श नहीं मखमल से कम है। शुचि सुधा सिंचता रात में मुझ पर चंद्र प्रकाश है, हे मातृभूमि दिन में तरणी करता तम का नाश है। सुरभित सुंदर सुखद सुमन तुझ पर खिलते हैं, भांति भांति के सरस सुदुफन फल मिलते हैं। औषधिया है प्राप्त एक से एक निराली, खाने शुभित कही धातु वर रत्नों वाली। जो आवश्यक होते हमें मिलते सभी पदार्थ है, ये मातृभूमि वसुधाधरा तेरे नाम यथार्थ है। क्षमामयी तू दयामयी है, क्षेममयी है, सुधामयी वात्सल्यमयी तू प्रेममयी है। विभवशालिनी विश्वपालिनी दुख हरती है, भय निवारिणी शांतिकारिणी सुख करती है। हे शरणदायिनी देवी तू करती सबका त्राण है, ए मातृभूमि संतान हम तू जननी तू प्राण है। इस प्रकार कविता का गायन किया गया है। अब हम कविता का सरलार्थ देखेंगे। नीलांबर परिधान हरित पट पर सुंदर है, सूर्य चंद्र युग मुकुट मेखला रत्नाकर है। भावार्थ: भारत माता की हरियाली से पूर्ण शरीर पर नीला अंबर उसके सुंदर वस्त्रों के समान है। सूर्य और चंद्रमा भारत माता के मुकुट के समान सुशोभित सुंदर है। नदियाँ प्रेम प्रवाह फूल तारे मंडल है, बंदीजन खग वृंद शेषफन सिंहासन है। सागर माता की करिधनी के समान यहाँ की सदा नीरा नदिया में जल के रूप में सदा प्रेम प्रवाहित होता है। भांति भांति के सुंदर पुष्प माँ का सौंदर्य बढ़ाते हैं। जिस प्रकार राजाओं के दरबार में उनका यशागान करने के लिए बंदीजन हुआ करते थे, उसी प्रकार विभिन्न प्रकार के पक्षी अपने कलरव से भारत माता का यशोगान करते रहते हैं। हमारी मातृभूमि शेषनाग के फन रूपी सिंहासन पर विराजमान है। करते अभिषेक पयोद है बलिहारी इस देश की, ये मातृभूमि तू सत्य ही सगुण मूर्ति सर्वेश की। बादल जल बरसाकर माता की अभिषेक करते हैं, कवि इस देश पर बलिहारी जाते हैं। हे मेरी मातृभूमि तू वास्तव में सर्वशक्तिमान ईश्वर का प्रतिरूप का है। निर्मल तेरा नीर अमृत के सम उत्तम है, शीतल मंद सुगंध पवन हर लेता श्रम है। अर्थ: मातृभूमि तुम्हारा शुद्ध जल अमृत के समान उत्तम है। जब शीतल मंद और सुगंधित खुशबूदार चलती है तो वह दिन भर किए गए परिश्रम के तनाव को हर लेती है।
षड ऋतुओं का विविध दृश्य युक्त अद्भुत क्रम है। हरियाली का फर्श नई मखमल से कम है। अर्थ, हमारे देश में 6 ऋतु क्रम से आती है और प्रकृति के विभिन्न दृश्य प्रस्तुत करती है। गर्मी, ताप, उसके बाद वर्षा की फुहारें, शरद की स्वच्छता, हेमंत, फिर शिशिर की सर्दी और उसके बाद आता है ऋतुराज बसंत। यहाँ की भूमि ऐसी हरी भरी है कि देखकर लगता है मानो हरे मखमल के फर्श बिछे है। शुचि सुधा सिंचता रात में तुझ पर चंद्रा प्रकाश है। हे मातृभूमि, दिन में तरनी करता तम का नाश है। रात्र के समय चंद्रमा भारत भूमि के अपनी अमृत जैसी शीतल पवित्र चांदनी से सींचता है। उसी प्रकार दिवस के समय सूर्य आकर तम का विनाश करता है। सुरभित सुंदर सुगत सुमन तुझ पर खिलते हैं। भांति भांति के सरस सुदोपन फल मिलते हैं। अर्थ, भारत भूमि श्याम श्यामला की प्रकृति ने हमारे देश को प्रत्येक पदार्थ मुक्तास्त्र से प्रदान किया है। यहाँ भांति भांति के सुंदर सुगंधित रंग बिरंगे पुष्प खिलते हैं। अलग अलग ऋतु के भिन्न भिन्न रसपूर्ण अमृत जैसे फल यहाँ उत्पन्न होते हैं। और औषधियाँ है प्राप्त एक से एक निराली, खाने शोभित कहीं धातु व रत्नों वाली। अर्थ, भारत में अनेक प्रकार के जंगल में औषधियाँ पाई जाती है। दूसरी ओर भारत भूमि में श्रेष्ठ रत्नों की अनगिनत खाने हैं। जो आवश्यक होते हैं हमें मिलते सभी पदार्थ है। हे मातृभूमि वसुधा धरा, तेरे नाम यथार्थ है। अर्थ, जीवन के लिए आवश्यक सभी पदार्थ यहाँ बहुतायत से प्राप्त है। हे मातृभूमि, तुम वसुधा और धरा संज्ञाओं का वास्तव में चरितार्थ करती हो। क्षमामयी तू दयामयी है, क्षेममयी है, सुधामयी वात्सल्यमयी तू प्रेममयी है। अर्थ, भारत माता तुम क्षमाशील हो। अपनी संतानों के लिए तुम्हारा हृदय दया की भावना से परिपूर्ण है। तुम कल्याणकारी हो, तुम सुधामयी हो, तुम्हारा हृदय वात्सल्य से परिपूर्ण है, तुम प्रेममयी हो। विभवशालिनी, विश्वपालिनी, दुख हरती है, भय निवारिणी, शांतिकारिणी, सुख करती है। तुम समस्त वैभव से युक्त हो, तुम पूरे विश्व का पालन करती हो, सभी के दुख को दूर करती हो। तुम हमारे भय का निवारण करती हो, शांति करती हो और हर प्रकार के सुख हमें देती हो। हे शरणदायिनी देवी, तू करती सबका त्राण है। हे मातृभूमि संतान हम, तू जननी तू प्राण है। अर्थ, हे भारत माता, तुम अपनी गोद में हम सबको शरण देती हो, हमारे सभी कष्टों को मेहनत को दूर करती हो। हम तुम्हारी प्रिय संतान है, तुम ही हमारी जननी हो, तुम ही हमारे प्राण हो। इस प्रकार अपने मातृभूमि कविता के सरल अर्थ देखे हैं। अब हम समानार्थी शब्द देखेंगे। नीलांबर यानी आकाश आसमान, परिधान यानी वस्त्र कपड़े, हरित यानी हरे, सुंदर यानी खूबसूरत, सूर्य यानी सूरज, चंद्र यानी चांद, मुकुट यानी ताज, मेखला यानी कमर में पहने जाने वाले आभूषण, रत्नाकार यानी समुद्र के रत्न की खान, फूल यानी पुष्प, मंडल यानी क्षेत्र, तारे यानी सितारे, खग वृंद यानी पंछी का समूह, शेषफन यानी सिंहासन, अभिषेक यानी जल का छिड़काव, पयोद यानी बादल, बलिहार यानी प्रेम निछावर करना, सत्य यानी सच्चाई, सर्वेश यानी ईश्वर, नीर यानी जल, शीतल यानी ठंडा, पवन यानी हवा, शुचि यानी शुद्ध, सुधा यानी अमृत जल, तरणी यानी सूर्य किरण, तम यानी अंधकार, सुरभित यानी सुगंधित, सरस यानी रसीला, निराली यानी अलग, वसुधा यानी धरती, यथार्थ यानी सत्य, दयामय यानी ईश्वर, सुधामय यानी अमृत से भरा, वात्सल्यमय यानी प्रेम, विभवशालिनी यानी संपन्नता संपत्ति, विश्वपालिनी यानी विश्व का पालन करने वाली, भय निवारिणी यानी
डर दूर करने वाली प्राणायाम श्वास। इस प्रकार कविता मातृभूमि के सरल भावार्थ अपने देखे। आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें